सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, के लिए न्यू वीडियो के लिए हाजिर हूँ। आज हम मॉन्स्टर करके गेम खेलेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपने जो मैंने कल ट्राई की वीडियो वो वाली आपने ज़रूर देखी होगी, बल्कि कह रहा हूँ आपको कल ट्राई थी, बल्कि वो तो आज मैंने पोस्ट करनी है, तो वो भी अपलोडिंग हो रही है, तो आप ज़रूर जाके देखना। तो अभी चले हम अपनी गेम की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, ये यहाँ शुरू हो गया, अभी आपको आगे जाके मिलते हैं। तब तक के लिए बाय। तो गाइस, अभी मैंने लेवल पार करके रहना, तो अभी हम लेवल पार कर जाएंगे और फिनिश लाइन, ये अभी हम फिनिश लाइन पार कर लिया। और दोस्तों, तो गाइस मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, ख्याल रखिएगा।